दोस्तों इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो ये लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबा लें और साथ ही साथ एक घंटे का बटन भी दबा लें ताकि आपको हमारी आगे भी आने वाली वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिल जाए। तो हमारे सामने आज ये स्पीड कंपनी की एलईडी लाइट है 15 वोल्ट की। आप देख सकते हैं आपके सामने है। इस तरह से आपको इसका बॉक्स दिखाई देता है। काफी फीचर्स अच्छे इसमें दिखाई देते हैं जो कि इतने कम दामों में आपको मिल जाती है। ये काफी बजट लाइट है, आप देख सकते हैं। आप अपने सिंपल से जो है सेटअप के लिए इस लाइट को खरीद सकते हैं। ये 15 वाट की जो है लाइट है, एलईडी बल्ब है। और अगर बात की जाए इसके स्पेसिफिकेशंस की तो एलईडी पावर 15 और 230 70 के लगभग आपको यहाँ पर कूल वाइट की लाइट जो है मिल जाती है। कलर टेम्प भी कूल वाइट ही है और प्राइस इसकी 190 है और क्वालिटी की एक पीस में एक डिब्बा आता है। तो मेड इन इंडिया है, काफी अच्छी बात यह है यहाँ पर। तो चलिए फटाफट से ये बॉक्स ओपन कर लेते हैं। तो बॉक्स कुछ इस तरह से खुलता है, बिल्कुल सिंपल है। ये यहाँ पर आपको एक यूजर गाइड दी जाती है, आपको किस तरह से इसे यूज करना है वो हम आपको बाद में दिखाएंगे। वैसे भी सभी को पता है कि बल्ब को किस तरह लगाते हैं, तो इसे एक साइड में रख देते हैं थोड़ी देर। और तो फाइनली अब हमारे सामने बल्ब है, ये आप देख सकते हैं। सबसे पहले इस डब्बे को एक साइड रखते हैं और अब बात करते हैं इसकी क्वालिटी की। तो क्वालिटी जो यहाँ पर आपको दी जाती है काफी अच्छी और प्रीमियम क्वालिटी आप देख सकते हैं। बल्ब काफी लाइट वेट लगता है यहाँ पर, ये देख सकते हैं। बनावटी पर इसकी काफी अच्छे से फोकस किया गया है। ये इसकी क्वालिटी देखिए, क्वालिटी जबरदस्त क्वालिटी है। 190 के प्राइस पर आपको कोई और बल्ब इस तरह का नहीं मिलता है। और ये देख लीजिए, आपके YouTube सेटअप के लिए ये लाइट काफी अच्छी है, सस्ती है, तो आप अपने सेटअप के लिए ये यूज कर सकते हैं। नीचे से बनावट देखिए। मैं भी अपने सेटअप में इन्हीं लाइटों को यूज करता हूं मेरे पास। सो फाइनली अभी हमने इससे जो है लगा लिया है और आप देख सकते हैं किस तरह से ये जलती है। इसका उजाला आप देख सकते हैं। तो अभी इतना फोकस नहीं हो पा रहा है, बट फिर भी आपको मैंने जलाकर दिखा दिया। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी और अगर ऐसा है तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और भी लोगों तक इसे पहुंचाने के लिए वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। इंटरनेट टेक्नोलॉजी, फोटोग्राफी, वीडियो एडिटिंग के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो फाइनली थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।